So hope you all are fine and today we are going to study the next topic which is called the Greek mythology. So in this lecture we will be trying to study something related with the creation of Greek gods. As you know that in the very beginning when civilization started, most of the civilization started with their particular mythology. First of all, try to understand what myth is. If I try to explain it, myth is actually a supernatural way of thinking in which the creation of universe and the gods happen. It's a supernatural. Supernatural se murad hoti hai mafokul fitrat. Aisi cheezon ka aana, aisi cheezon pe baat karna jin par shayad hum akli hisab se etbar na kar saken. So that is known as a supernatural thinking of the universe and the way the universe was created and how things actually started in it. So isme teen orders hain, samajh le, there are three orders, first order, second order and third order. Jo first order mein Greek gods aate hain unko hum primordial gods kehte hain, jo second order mein aayenge unko hum the titans kehenge, aur third order mein jo aayenge unko hum kehte hain Olympians. So what are primordial gods, what are the titans and what are the Olympians, we will discuss that. Aur inke piche kaun si kahani hai, kya kahani hai. So you see that I have started with this, that modern science says that the world came into being with a bang. Modern science ab isse bhi haath utha rahi hai, lekin aapko pata hai ki science ye kehti hai ki jo duniya ya universe ki jo paida hui with a bang, we call it big bang, right? Greek kehte the ki ye duniya jo existence is duniya ki hui hai wo hui hai with a chaos. Now what is chaos? Chaos ko hum kehte hain disorder. Aap ise kehte hain ki a sort of terrible mess, okay, a confusion, disorder. तो ग्रीक जो कहते थे कि ये जो अकॉर्डिंग टू द मिथोलॉजी कि ये जो दुनिया बनाई गई है वो किसे बनाई गई है, क्यास से. तो ये क्यास क्या है, तो उर्दू वाला ही क्यास कर सकते हैं हम, वी कैन नॉट एक्चुअली रीच एट द एग्जैक्ट अंडरस्टैंडिंग ऑफ इट, बट लेट्स सी व्हाट हैपेंस दैट इन ग्रीक मिथ्स इट केम इनटू एग्जिस्टेंस विया क्यास. ओके, एंड आमतौर पर भी हम यही मानते हैं कि जो दुनिया है वो कियास से पैदा होती है और फिर कियास में वापस चली जाती है. अगर हम कियास की माने नथिंगनेस लें तो अ वर्ल्ड केम आउट ऑफ नथिंग एंड इट विल गोज इनटू नथिंग, दिस इज व्हाट विल हैपन. तो जब कियास है तो वो कियास कुछ क्रिएट करता है. तो सी दिस, इन द फर्स्ट ऑर्डर द फॉर्मलेस कियास क्रिएटेड टू बींग्स. फर्स्ट ऑर्डर में ये होता है कि फॉर्मलेस, अब फॉर्मलेस कियास से क्या मुराद है, यू मे टेक इट एज एनर्जी, यू मे टेक इट, जैसे कि साइंस कहती है कि शुरू में जब बिग बैंग हुआ तो फिर डस्ट और इन चीजों की वजह से बहुत सारे सायारे और चीजें बनी. तो ये जो कियास है वो भी क्या है, वो फॉर्मलेस है. फॉर्मलेस है मतलब इसकी कोई शक्ल नहीं है, लेकिन इसने क्या किया, इट क्रिएटेड फर्स्ट टू बींग्स, एक को हम क्या कहते हैं इरेबस और दूसरे को हम क्या कहते हैं निक्स. नाउ इरेबस इज मीन्स डार्कनेस एंड निक्स मीन्स नाइट. ओके, और फिर ये इरेबस और निक्स जब इनका आपस में यूनियन हुआ तो फिर हीथर मतलब डे एंड ईथर मित्र मतलब इसका ये लाइट का जन्म हुआ. फाइन, सो यू कैन कंसीडर देम एज द एलिमेंट, द डार्कनेस, द नाइट, द डे, द लाइट. बट व्हेन वी टॉक अबाउट अदर थिंग्स, कियास ने फिर एक और काम भी किया. एंड व्हाट इज दिस, कियास ब्रॉट टू मोर एंटिटीज, गाया एंड टार्टरस. अच्छा, गाया से मुराद है अर्थ, मदर अर्थ, जिसे जियोलॉजी निकली हुई है, राइट, या जियोग्राफी यहां से. तो गाया मीन्स अर्थ, किया से जमीन बनी. उसके बाद टार्टस, टार्टस से मुराद है कि जमीन के अंदर जो केव्स होती हैं, राइट, उनका कहता. तो फिर कियास ने इन दो एंटिटीज को पैदा किया. नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट These are known as primordial deities with no personality so far. अभी तक जब हम इनकी बात करेंगे, Erebus की, Nix की, Heather, Ether, Gaia and Tartarus, तो अभी तक इनकी कोई individuality नहीं है, अभी तक इनकी कोई personality नहीं है. They are there. और ये ऐसा क्यों है, क्योंकि अभी तक time start नहीं हुआ. Universe है with its elements, okay?
जमीन भी बन चुकी है, जमीन के अंदर केव्स भी बन चुकी हैं, रोशनी भी है, रात भी है, ओके, अंधेरा भी है और दिन भी है. बट समथिंग हैपेंस नाउ. लेकिन फॉर द टाइम बीइंग रिमेंबर दिस, ये जो फोर्सेस हैं, राइट, जो अभी तक इनकी पर्सनालिटीज नहीं है, दे ले वेटिंग फॉर समथिंग टू हैपन. वो इस तरह पड़ी रही ताकि कुछ ना कुछ वहां पे हो. तो फिर ये होता है कि ये जो साइलेंस है यूनिवर्स की, ये एम्पटीनेस जो है यूनिवर्स की, ये फिलफिल्ड की जाती है गाया के जरिए. मतलब द साइलेंस ऑफ वर्ल्ड फिल्ड विथ वेन गाया गेव वर्जिन बर्थ ऑफ टू सन्स. गाया ने विदाउट यू नो मेटिंग विथ एनी अदर बीइंग और एनी अदर डाइटी, इसने खुद ब खुद दो बच्चों को जन्म दिया. एक का नाम क्या है? पोंटस. और दूसरे का नाम है ओरनोस या यूरिनस. अच्छा, पोंटस मतलब सी गार्ड एंड यूरनस या ओरनस का मतलब है स्काई गार्ड. और इन दोनों को किसने जन्म दिया? गाया ने. गाया मीन्स अर्थ, द मदर अर्थ. एंड यू नो दैट द मदर इज ऑलवेज काइंड एंड केयरिंग एंड यू नो सो समहाउ दिस हैपेंड. एंड विद द हेमिरा एंड एथर, एक और थलेसिया नामे एंटिटी भी आती है जो कि फीमेल काउंटर पार्ट है पोंटस की. शी इज थलेसा इज अ सी गॉडेसेस. राइट, यहां तक बात समझ में आई? तो नाउ समथिंग हैपेंस, समथिंग व्हिच इज इंटरेस्टिंग, मे बी शॉकिंग और व्हाटएवर. फिर ये होता है कि ये जो गाया है जो कि अर्थ, और ये जो यूरेनस है जो कि स्काई गार्ड है, इसका बेटा है, जमीन और आसमान आपस में मिल जाते हैं. मिल जाते हैं मतलब प्यार करते हैं, राइट. जब इनके बीच में प्यार होता है तो फिर शादी भी हो जाती है, और जब शादी हो जाती है तो फिर गाया और उसके बेटे यूरेनस, जो कि इसका अब शोहर बन गया है, 12 औलादें आती हैं. ठीक है, 6 मेल होते हैं और फीमेल, राइट, 12 बच्चे आ जाते हैं. ठीक है, कैसे? जब गाया और यूरिनस आपस में मिलते हैं. एंड समथिंग इंटरेस्टिंग हैपन टू व्हेन द अर्थ एंड द स्काई मीट, टाइम बिगिंस. इससे पहले कोई टाइम नहीं था. तो जब जमीन और आसमान मिलते हैं और जब इनकी औलादें आती हैं, तो यहां से टाइम भी शुरू होता है. जब टाइम भी शुरू होता है, नाउ द गाया आर द स्काई नो मोर डीटीज, दे हैव बिकम पर्सनालिटीज, दे हैव बिकम मदर एंड फादर, द फादर ऑफ 12 चिल्ड्रन. और उन ये जो जिसको हम कहते हैं ना द सेकेंड ऑर्डर, इनको क्या जाता है? द टाइटन्स. ये टाइटन्स हैं. तो मेल गार्ड में ओशनास, या आप इसको ओकेनास भी कहते हैं, कोयस है, क्राइस है, हाइपरियन है, आइपिटस है और क्रोनोस है. ये इसके बेटे हैं. किसके? गाया और यूरिनस के. और बेटियां जो गॉडेसेस हैं वो सिया है, सीमस है, नेमोसीन है, फेबी है, टीथस है और रिया, राइट. सो ये डिफरेंट गॉड्स एंड गॉडेसेस हैं जिसको कहा जाता है द सेकेंड ऑर्डर ऑफ गॉड्स इन ग्रीक मिथोलॉजी. और इनको हम क्या कहते हैं? द टाइटन्स, राइट. अच्छा, अब फिर ये होता है, अब समथिंग इंटरेस्टिंग स्टार्टेड टू हैपन नाउ. कैसे? गाया और यूरिनस से ये दो साइक्लप्स और हेक्टानाक्रीज मखलूक पैदा होती हैं. ये टोटल 6 होते हैं. कितने होते हैं? 6. लेकिन जरा इनका हुलिया देखिएगा, ये बहुत बड़े होते हैं, जाइंट्स है, ओके. ये जो द साइक्लिप्स हैं 3, एक का नाम ब्रोंट्स है, स्टेरोप्स है और आर्जिस है. अच्छा, ये पहाड़ जैसे बड़े हैं, इतने इतने बड़े हाथ हैं, और इनके पेशानी पर सिर्फ एक आंख है. ठीक है, वन आईड जाइंट भी आप इसे कह सकते हैं, राइट. अच्छा, और ये जो हेक्टानाक्रीज हैं, हेक्टानाक्रीज क्या है? ये हेक्टा मीन्स 100 एंड क्यराइज मीन्स यू नो हैंड्स. तो इनके 100 हाथ हैं, 50 हेड्स एंड 100 हैंड्स. 50 सर हैं और 100 हाथ हैं. तो इस मतलब 150 हो गए टोटल, है ना. और 300 मतलब हाथ हो गए, और 150 टोटल ये बंदे हो गए,
और ये जाइंट्स हैं, इनको किसने जन्म दिया? गाया ने। अच्छा, जब यूरेनस ने देखा तो ये इतनी डर्टी मेरी औलाद है, तो उसने कहा ये क्या पैदा कर दिया है तुमने। ठीक है, अब वो मदर क्या कहेगी? मदर तो कहेगी मीन्स यू नो मेरे बच्चे हैं, मेरी कूख से आए, आई लव देम। उन्होंने कहा मुझे ना पसंद है, जहां से आए उनको उधर वापस कर दो। राइट उसने कहा ये कैसे हो सकता है, ड्रेटी अगली एंड हाउ कैन बी दे माय सन्स, इट्स स्ट्रेंज। यूरेनस को गुस्सा आ जाता है कि मैं इनको अपना बेटा तस्लीम नहीं करूंगा, और गाया का हुक्म दिया कि क्योंकि इस समय मदर अर्थ, तो आप इनको अपने अंदर जमीन के अंदर जो केव्स हैं इनको अंदर बांध दो, दोनों को, मतलब टोटल छह वैसे दो। तो गाया जो कि एक मदर है वो मजबूरन और दुखी होकर अपने इन चहीते क्यूट नाइस बच्चों को, इन द आईज ऑफ गाया दे आर वेरी क्यूट एंड नाइस, आप देखेंगे तो डर जाएंगे वो अलग बात है, लेकिन फॉर मदर दे वर वेरी यू नो क्यूट बेबीज। ना चाहते हुए भी गाया ने यूरेनस के हुक्म पर अपने इन छह बेटों को अपने ही कूख के अंदर बांध के रख दिया। एंड फ्रॉम दैट डे गाया बिगेन टू फील फ्रस्ट्रेटेड एंड डिस्टर्ब्ड, एंड दिस वाज द फर्स्ट सिन, अ क्रिमिनल एक्ट मे बी इन अ ग्रीक मिथोलॉजी। राइट, जैसे क्रिश्चियनिटी में ओरिजिनल सिन है, एडम एंड ईव आपस में जब मिलते हैं, दैट ओरिजिनल सिन इज डिफरेंट इन क्रिश्चियनिटी, बट व्हेन वी टॉक अबाउट दिस, तो दिस वाज द फर्स्ट एक्ट दैट वाज डन बाय अ मैन गॉड अगेंस्ट फीमेल गॉडेसेस, दैट इज मदर अर्थ। आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? अच्छा, अब देखें मदर तो मदर होती है ना, उसको दुख है अपने इन बेटों को गंवाने का, तो उसने कहा कि मैं ऐसा क्या करूं ताकि मैं यूरेनस को सबक सिखा सकूं। उसने कहा मेरे पास छह बेटे हैं, ओके, छह बेटियां भी हैं, तो ये इनके पास आती हैं, कैसी तुम्हारे बाप ने कितना बड़ा जुल्म कर दिया है। राइट, तो ओशनास या ओकिनास को कहती है कि तुम मेरा साथ दो कि ताकि हम यूरेनस को सबक सिखा सकें। उसने कहा अमां तबियत खराब है, आप हमें अब्बा के खिलाफ लड़वाएंगी, जुल्म किया है उसने, तो या नहीं मेरा मूड नहीं है। मेरा मूड नहीं, फिर ये किसके पास आएंगी? इनके पास आती हैं, ठीक है, इसके पास आती हैं, सब इसको कहते हैं कि अब्बा के खिलाफ कैसे जाएं, अब्बा इज नाउ ही इज देवता एंड यू नो ही इज कंट्रोलिंग द होल यूनिवर्स, हाउ कम दैट आई वी कैन डिफीट, नो हमसे तो नहीं होगा। और दूसरा सबब ये था कि मोस्ट ऑफ दीज सिबलिंग्स ये एक दूसरे के चक्कर में पड़े हुए थे। राइट, तो फिर रिया जो है इसे गुजर हुआ, तो रिया इसे आइडिया देती है कि अमी जान मैंने जो है क्रोनोस को अब्बा को गालियां देते सुना है, राइट, उससे आप कहें कि हो सकता है वो आपका ये काम कर दे। उसने कहा अच्छा, बाकी सारे तो निकम्मे हैं, वो तो कोई बाप के खिलाफ नहीं जा रहा और ये अपने चक्कर में पड़े हुए हैं, ठीक है मैं देखती हूँ ये कहाँ है। तो गाया जब जाती है तार्तस के अंदर तो वो वहां पे खेल रहा होता है ना क्रोनस, उसको पकड़ के ले आती है और उसे कहती है कि देखो तुम्हारे बाप ने मुझ पर कितना जुल्म किया है, राइट, मेरे छह बच्चे वापस मेरे अंदर गाड़ दिए हैं, तो अब तुम यूं करो कि अपने बाप से बदला लो। उसने कहा हुक्म करें अम्मी जान, हुक्म करें, क्या करना है? तो उसने एक सिक्किल बनाया, गाया ने, सिक्किल समझते हैं जिसे दांता कहते हैं, एक बहुत बड़ा ताकतवर सिक्किल बनाया और उसने कहा ये लो, और आज जैसे ही यूरेनस रात को मेरे पास आएगा तो तुम अपना काम कर लेना। और उसने वो सिक्किल लिया, और जब ये डार्कनेस एंड नाइट, डे और लाइट को ओवरकम कर देते हैं, अंधेरा छा जाता है, उस वक्त यूरेनस आता है गाया के पास कि डार्लिंग आई एम कमिंग टू यू, और डार्लिंग ने कहा आ जाओ तुमसे हिसाब किताब करते हैं। राइट, एंड यू नो द यूरेनस केम, और वहां पे क्रोनोस जो है वो दांते लिए बैठा था, एंड ही अटैक्ड हिज ओन फादर एंड ही हिट इट विथ हिज जेनिटाइल्स। राइट,
उसके जेनेटाइल स्पेस में हमला किया, उसके टेक्स्टिकल निकाल के बाहर समंदर में फेंक दिए। एंड इट इज सेज दैट कायनात में एक खतरनाक चीख उठी थी और वो चीख जो है वो यूरेनस ने की थी के, एंड देन एवरीथिंग जो है वो ट्रेम्बल हो चुकी थी। एंड उसने कहा कि जालिम तुमने ये क्यों किया, मैं तो तुम्हारा बाप था। उसने कहा हाँ तुम मेरे बाप थे लेकिन कर दिया, तुम अपने आप को सब कुछ समझते थे। तो ओरनास और यूरेनस को बहुत दुख होता है और वो उसको बदवा देता है कि क्रोनोस तुमने जिस तरह मेरे साथ किया है तुम्हारी औलाद तुम्हारे साथ यही करेगी, जिस तरह तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद की है तुम्हारे बच्चे तुम्हारी जिंदगी बर्बाद करेंगे। क्रोनोस ने कहा हम देखते हैं, वो फिर देखेगा। लेकिन ही डिड समथिंग एल्स, इसने क्या किया, ही अटैक्ड गाया अगेन, राइट। हाँ, और उसका भी जो है लाइक ही अटैक्ड एट दैट पार्ट ऑफ अ जेनिटल, ने कहा कि अब इन दोनों की औलादें नहीं होगी। बट व्हेन क्रोनोस अटैक्ड यूरेनस, गाया को महसूस हुआ कि शी मेड अ मिस्टेक, और वो फिर रो रही थी, उसको ये बाद में एहसास हुआ कि मैंने अपने बेटे से क्या करवा लिया है, और वो फिर फौरन महसूस कर लेती है अपनी गलती जब क्रोनोस बाप को जख्मी करके मां को जख्मी करता है। एंड देन क्रोनोस जो है इन दोनों को जमीन के अंदर गाड़ देता है, अब तुम हमेशा यहां पे रहोगे और तुम्हें बाहर आने की जरूरत नहीं है। एंड नाउ द क्रोनोस बिकेम द गार्ड ऑफ द यूनिवर्स फ्रॉम द टाइटंस, राइट। एंड एज यू नो, जब ये अपने मां बाप को जख्मी करके आया तो दिस रिया व्हिच वाज हिज सिस्टर यू नो वेटिंग फॉर हिम, शी वाज ऑलरेडी इन लव विद हिम, ओके। और ये फिर दहशत छा जाती है दूसरे बहन भाइयों पर, क्रोनोस जब आता है और उसका जो सिकिल है वो खून में डूबा होता है और कहता है कि आज के बाद मेरा कोई नाम नहीं लेगा, माय ब्रदर्स एंड सिस्टर आई एम योर गार्ड नाउ। और वो सब खौफजदा होते हैं कि भाई जो अपने बाप के साथ माँ के साथ ये क्या कर सकता है, हमारे साथ क्या करेगा। उन्हें कहा हम मानते हैं आप हमारे देवता हैं। नेक्स्ट, ओके, समथिंग मोर हैपेंड। ये जो यूरेनस की एंटिटीज जो इसने समंदर में फेंकी थी उनमें से दूसरी क्रिएशन भी पैदा हुई, फेरीज, बहुत जो डायने शायने ये भी पैदा हुई, एफ्राडाइट देवती भी देवी है एफ्राडाइट, वो भी उन एंटोनियो से पैदा होती हैं। बट एफ्रोडाइट द वीनस द लव गॉडेसेस वो भी पैदा हुई। एंड दिस वाज सो फार इज व्हाट द फर्स्ट एंड द सेकंड ऑर्डर। तो फर्स्ट ऑर्डर में जितने भी जो गार्ड्स हैं वो क्या हैं, दे आर नोन एज प्रीमॉर्डियल गार्ड्स, और जो सेकंड जनरेशन है वी कॉल देम व्हाट, वी कॉल देम द टाइटंस। अब जो तीसरी जनरेशन है उसको हम क्या कहते हैं, द ओलंपियंस, और ओलंपियंस के बारे में फिर हम कल डिस्कस करेंगे। इज इट ओके, एनी क्वेश्चन और थिंग?